अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू ब्रांड न्यू भाई व्लॉग्स। जी तो आज को प्ले से आप मेरे हैं सारे नमूने दोस्त। एक दोस्त नहीं है अनस, वो है गद्दा, वो लगे है ननो का झूठी दावत खाने नाश्ता करना झूठा नाश्ता करने। अभी थी मेरी 14 जनवरी को बर्थडे, आज है 3 जनवरी। ये मेरी बर्थडे मनाने आए हैं। ये देखें इनके हाथों में हथियार। अभी मैं अपने भाई को फोन पकड़ाने लगा हूँ। ये वीडियो बनाने हैं। अभी हम इसको अंडे मारने लगे हैं। ये देखें ये गाइस ओए नीचे गाइस मैंने फेंक दी है नीचे मार्केट में। ये देखें गाइस नीचे नहीं मारने इन्होंने। ओए ओए मेरे पाँव में मार दिया तुम लोगों ने। ओले पीछे अंडा चला गया। ओए गाइस ये देखें क्या हाल कर दिया इन्होंने। मेरी देखें मैं भी पत्ती फेंकता हूँ ऊपर। ला मेरा पुत्र वालों भी ना फेंको आगे आ। ओए ओए उसके मुंह में लगाओ। अंडा भी आटा मारेंगे इसका हम। चलें गाइस इसको हम सारा मार मुड़ के फिर आपसे मिलते हैं। गाइस ये देखिए मेरा हाल देखिए यार। ये देखें पूजा इतनी गंदी स्मेल आ रही है। अब्दुल्ला से पूछो सीधा कर कैमरा। हाँ अभी मैं नहा धो के सारे कपड़े चेंज करता हूँ। ये मुझे उलझन हो रही है। ये गंद मैं अभी इसको धोता हूँ। सारा गंद नीचे। मेरी मम्मा ने मुझे बड़ा गंदा बोला। ये देखें गाइस का हाल। मेरी मम्मा नहीं मैंने मम्मा को बताई। मम्मा कुछ नहीं करती इसको। जी तो कहता फिलहाल मैं आया हूँ रियान के घर नहान हो के। इधर मुझे निशान मुल लगा दिया। पता नहीं किस चीज़ का लगा के। अभी हम खेलने लगे बैट बॉल की शॉट आपको नहीं दूंगा क्योंकि मोबाइल टूटेगा। जब मैं खेल के आपसे मिलता हूँ। जी तो गाइस अभी फिलहाल हम अपने स्कूल में आ चुके हैं। ये देखिए हम बे पीसे लाए हैं। 4 हम लाए हैं मीडियम पीसे, 4 लाए हैं बर्गर जिंगर। तो अभी हम फिलहाल इसको खाने लगे हैं। तो हमको बहुत मज़ा आएगा। तो गाइस अब ये देखिए मैं आपको खोल के दिखाता हूँ। 1 मिनट टेप इसका अदन का देखें चोर। ओहो क्या बात है। ये बर्गर फुल चीज़ी। अभी हमारा चैनल है जिसने पूरा खाया वो विन। तो गाइस अभी फिलहाल हम बिस्मिल्लाह करने लगे हैं, खाने लगे हैं। इसने तो खा ली क्या जलाला तो बहुत बुरी हुई है हमारे साथ। ये रियान बताता है बाद में बताता हूँ। खा लूँ खाना ठंडा हो रहा है। यम्मी बहुत टेस्टी है गाइस। खा के मिलता हूँ आपसे। जी तो गाइस साहब ने पिज़्ज़ा खा लिया। अभी बर्गर मारे रहे हैं। ये बर्गर खाते हैं पेट सबका पेट फुल हो गया। मीडियम पिज़्ज़ा खा लिया है बस हो गया समझ गया। थोड़ी सी मस्ती कर लेते हैं। तो गाइस अभी फिर हम बर्गर खाने लगे। इसने खा लिया। अदन तो चक्कर ही लगाई जा रहा है। सुखा से ऐसे कुछ खाया ही नहीं गया। मैं खाता मैं भी पेट फुल हुआ है। जैसे ज़्यादा खाया 5 पीस खाया तूने तो छोड़ भी दिया। गद्दार दोस्त कैसे है अपने गद्दार दोस्त का बताओ। तू बता दे। आप बताओ जरा। मैं बताता हूँ जौन सा अनस है ना, जौन सा है अनस वो है बहुत गद्दार बहुत बड़ा। कहता हाँ मेरा उसके लिए बता। सैटरडे से संडे वाला सारा बता। हमने प्लान बनाया था कल संडे वाले दिन, लेकिन अनस ने कहा मैं संडे वाले दिन नहीं आ सकूँगा तो तुम लोग किसी और दिन कर लो। हमने सैटरडे को किया। सैटरडे में कभी नहीं आया। कहता मैंने जाना अपने नानू घर। पहले हमको कहता मैंने नानू घर सिर्फ नाश्ता करने जाना है।
फिर हमको बाद में कहता है हमने दावत करने जाना है ना नानू घर सारे मेहमानों ने आना ये वो फलाना ढींगा फंक्शन है ना हाँ फंक्शन है उधर फिर तो अभी फिलहाल हम बैठे हैं आगे तो गाइस अभी फिलहाल हम स्कूल से निकल गए अभी हम जा रहे हैं अब्दुल्ला के घर तो गाइस अभी फिलहाल हम आ चुके हैं अब्दुल्ला के घर बड़ा थक गए हम पानी पी रहे हम पानी डाल के दे बहुत मजा आया बस खाने का मजा आया हाँ बस खाने का मजा आया बड़ा मजा है अभी पानी इससे अच्छा हम अब्दुल्ला के घर का लेते हैं ना जी तो गाइस फिलहाल अभी हम जा रहे हैं अपने अपने घर मिलकर तो आपको आज का लोग अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा तब तक के लिए गुड बाय।